तुम सोचते हो मैं तुम्हें कठिनाइयों से क्यों गुजार रहा हूं? क्योंकि अगर रास्ता आसान होता तो तुम अपनी शक्ति कभी पहचान ही नहीं पाते। याद रखो, मैं तुम्हें कभी उस युद्ध में नहीं उतारता जिसे तुम जीत नहीं सकते। मैं सिर्फ वही बोझ देता हूं जो तुम्हारी आत्मा सह सकती है। तुम परिणाम से डरते हो, लेकिन कर्म तुम्हारा धर्म है, फल मेरी जिम्मेदारी है। जब सब तुम्हें छोड़ दें और मन थक जाए, तब भी अपना कर्तव्य मत छोड़ना। अंधकार इस बात का प्रमाण है कि प्रकाश तुम्हारे भीतर तैयार हो रहा है। जो आज तुम्हें तोड़ रहा है, वही कल तुम्हें अडिग बनाएगा। चलते रहो, डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूं, हर श्वास में।